फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो अभी हमारा नींबू पानी हमने पहले से ही बना कर रख लिया था। तो अभी हम इसमें पानी डालेंगे, ये रहा वाटर। तो 2 सेकेंड। इतना हमारा जो कैमरा मैन है वो आपको वाटर अच्छे से देखो, इसमें डल रहा है वाटर। तो गाइस हल्का सा अभी हमने इसको अच्छे से, अब इसको हम मिला लेंगे अच्छे से। तो गाइस ये अब हमारा सॉल्ट, ये रहा सॉल्ट। तो अब हम इसमें मिलाएंगे सॉल्ट। गाइस तो गाइस इतना सा है हमारे पास सॉल्ट, और ये अभी हम डाल दिया है। तो ये अभी हम इसको रख देते हैं, और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो गाइस अभी हम इसमें डालेंगे वो हल्का सा ब्लैक सॉल्ट, और अभी हमने इसको डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी तो गाइस इसमें असली में ही जहाँ पर भी आप जाएंगे आपको पीने में ये मिलेगा। अभी हम इसको टेस्ट हल्का सा और डालते हैं इसमें। तो गाइस हमने अभी इसमें आइस डाल दिया, आपको दिख रहा होगा ये सब। तो गाइस हमारा नींबू पानी रेडी हो चुका है। तो गाइस अभी हम इसको पीने जा रहे हैं। तो गाइस हल्का सा, तो गाइस ये हमारा रेडी हो चुका है नींबू पानी। तो ये नींबू पानी हमारा रेडी हो चुका है। अगर आपको हमारा नींबू पानी अच्छा लगा तो लाइक करें, और वीडियो को और सब्सक्राइब करें। और अगर हमारी नींबू पानी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करें। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड।